तुलसी को घरों में उगाने का एक प्रमुख कारण है इसके आयुर्वेदिक लाभ। तुलसी के पत्तों में कई औषधीय गुण होते हैं जो विभिन्न रोगों में उपयोगी होते हैं। तुलसी के पत्तों में एंटीओक्सीडेंट्स, विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं। यह सर्दी, खांसी और बुखार जैसी स्थितियों में राहत प्रदान करता है। तुलसी स्वरस बनाने की प्रक्रिया सरल है और इसके कई फायदे हैं। तुलसी स्वरस बनाने के लिए ताजे पत्तों का उपयोग करें। तुलसी स्वरस का नियमित सेवन स्वास्थ्य के लिए लाभकारी होता है। तुलसी के पत्तों का सेवन इम्यूनिटी को बढ़ाता है। तुलसी के औषधीय गुणों का लाभ उठाएं और स्वस्थ रहें। तुलसी को अपने जीवन का हिस्सा बनाएं और इसके चमत्कारी लाभ पाएं। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।